तो इस वक्त देश में कोरोना से भी तेजी से फैल रहा है एक नया वेरिएंट और खासकर बच्चों और बुजुर्गों में ये इन्फेक्शन तेजी से फैल रहा है, जिसके कारण खांसी और जुकाम के लगातार मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। इस वक्त इन्फ्लुएंजा ए एक नया वेरिएंट है जो H3N2 तेजी से फैल रहा है। इस वायरस में लोगों को बुखार और खांसी काफी लंबे वक्त तक रह रही है। आपको बता दें कि ये बताया गया है कि पिछले 2-3 महीनों से भारत में खांसी और बुखार के मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इस सीजन में इस तरह के मामले होते हैं, लेकिन वायरस के इस नए वेरिएंट की बात की जा रही है। इसमें ये वायरस लंबे वक्त तक बॉडी में रह रहा है, जिस वजह से खांसी और बुखार अनमोनन वक्त से ज्यादा लंबे वक्त तक लोगों को परेशान कर रहा है। इस नए वेरिएंट से लोगों को काफी परेशानी हो रही है। खांसी जुकाम के मामले लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं और खासकर ये इन्फेक्शन ज्यादातर बच्चों और बुजुर्गों में तेजी से फैलता हुआ नजर आ रहा है। पिछले 2-3 महीनों से भारत में खांसी और बुखार के ये मामले लगातार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं।